धारणी तालुक्याअंतर्गत येणाऱ्या दहा किलोमीटर अंतरावरील खाऱ्या टेंभरू गावातील स्वस्त धान्य दुकान संचालक नागरिकांसोबत अपमानास्पद वागणूक करीत असल्यामुळे त्याला तात्काळ निलंबित करून नवीन स्वस्त धान्य दुकान संचालक देण्याबाबत मागणी घेऊन शेकडोच्या संख्येत ग्रामवासी तब्बल दहा किलोमीटरची पायपीट करून तहसील कार्यालयावरती धडकले प्राप्त माहितीनुसार खाऱ्या टेंभरू येथील डीलर गंगाराम बाटू काजदेकर हा गावातील नागरिकांना गेल्या काही दिवसांपासून नियमित शासकीय नियमानुसार धान्य देण्यास टाळाटाळ करीत आहे इतकेच नव्हे तर गावातील प्रतिष्ठित तसेच वयस्कर नागरिकांना शिविगाळ करून त्यांचे रेशन कार्ड फाडून दिल्याची सुद्धा माहिती ग्रामस्थांनी दिली आहे अशा प्रकारचे गंभीर आरोप लावत खाऱ्या टेंभरू येथील शेकडो ग्रामस्थ स्वस्त धान्य दुकान संचालकाला त्वरित बदलून देण्याच्या मागणीला अनुसरून खाऱ्या टेंभरू ते धारणी तहसील कार्यालयापर्यंत पायी मोर्चा घेऊन आले गावातील नागरिकांच्या मागणीला आपले समर्थन देऊन माजी जिल्हा परिषद सदस्य श्रीपाल पाल हे सुद्धा पायी मोर्चामध्ये सहभागी झाले होते सातत्याने नागरिकांना धान्य वाटपाकरिता नाहक त्रास देणाऱ्या तसेच नागरिकांशी उद्धट वागणूक करून शिवीगाळ करणाऱ्या स्वस्त धान्य दुकान संचालक गंगाराम काजदेकर याला बदलून देण्याच्या मागणीवर धारणी तहसीलदार प्रदीप शेवाड़े हे को निर्णय घे ग्रामवासियों लक्ष लगले है जून महीने से कंट्रोल आया दो कंट्रोल एक फ्री का और एक पैसे वाला तो डीलर अपना गंगाराम कांसदे कर रहनार खारे के हो तो लोग हर लोग जा रहा हैं उसके पास में तो ऑफलाइन उसको वाटअप करने के लोग बोल रहा हम सही देंगे आधार कार्ड देंगे वो वाटअप करने के लिए मना कर रहा और जो भी लोग छः बजे का टाइम दिए उसने ऑनलाइन निकालने का चिट्टी निकालने का छः बजे से नौ बजे तक उसके अंदर कुछ लोग जाता तो उनको डायरेक्ट गाली गुफ्ता देता रहता कोई आदमी भूखा मर रहा क्या तुम तो लोग कंटो के भरोसे में है क्या तो फिर हम सब गांव वाले ने आज निर्णय लिया पंचायत बिठाया उसको बुलाया तुम तो अपना पंचायत में वो आया नहीं उसको बोले भाई हम एक दो बार और तो माफ़ कर देंगे लेकिन तुम आ जाओ जो भी समस्या पंचायत को यहाँ रखो तुम तो बोले तुमको जो करना है तुम करो बोले ऐसे बॉउडी आते रहता ऐसे ऐसा गाँव वाला आते रहता और जाते रहता तुमको जो करना है तुम करो बोले हम ये विषय में हमारे की आज का ये मुहिम है कि हमको डीलर नहीं चाहिए बस गंगाराम बाटू काज देकर मतलब नहीं हो सब पत्र कुछ भी करो हमको दूसरा डीलर चाहिए ग्रामवासी है इन्होंने फोन करके मुझे बताया कि हमारे गांव में डीलर की ऐसी ऐसी समस्या है हमको पिछले तीन चार सालों से उसकी तकलीफ है पर गांव का नागरिक होने के नाते हम लोगों ने सहन करते आए लेकिन आज वो डीलर गाली गलोच पे उतर गया एक वृद्ध व्यक्ति का कारट फाड़ के फेंक दिया और कारट फाड़ के फेंकने के बाद में उसको बोलता तेरे से जो उखाड़ते बनता उखाड़ ले तो गाँव वालों का गुस्सा अब सिर के ऊपर हो गया है अब गाँव वालों ने तय किया है कि वो डीलर नहीं होना मंजे नहीं होना और मैं इस बात के लिए गाँव वास गाँव वालों के साथ हूँ तस्मीन शेख सुलेमान मेमन जुगल किशोर जायसवाल विदर्भ न्यूज़ धारणी